তুমি এখানে বসলে পাত ভাল লাগে লোকে মুখে ঘুরাতে। मेरा पाद का टेस्ट कैसा है? अच्छा टेस्ट है। हाँ? अच्छा टेस्ट है। बहुत पाद आया है। हमारा मुंह में पड़ेगा। A few moments later. इतना मार मारूंगा ना, थैली का टीपा से पानी पिला पिला के मारूंगा। जा गणिया मरवाला वही में माई चौदावे मदनपुर माधर चौथ कहीं का। हेलो एवरीवन, फिर से आ गया एक नया प्रैंक लेके। सो आज का प्रैंक क्या रहेगा भाई? आज का प्रैंक रहेगा फट वाला पार्ट 2। ठीक है। और वेदर देख रहे हैं, इतना ठंड में हम लोग फिर से आ गए हैं वीडियो बनाने के लिए, सिर्फ आप लोगों के लिए। सो चैनल में नया है तो प्लीज चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लेना। बाकी बढ़ते हैं वीडियो के। चलो कौन है ये? यही तो है मुस्कान का आशिक। नाना जी देखिए, मेरा जो पैंट है वो कुछ लगा हुआ है, थोड़ा झाड़ देंगे। पैंट पे कुछ लगा हुआ है, थोड़ा झाड़ देंगे पैंट पे। हाँ हाँ हाँ, व्हाइट कलर देखिए ना, कुछ है। ये धोखा ये। बहुत सुकून मिला मुझे, पेट में बहुत दर्द हो रहा है, पता है आपको? देखिए है क्या? तेरी बहन के तो जलवा पकड़ खाना माई चौदावे। जा गणिया मरवाला वही में माई चौदावे मदनपुर माधर चौथ कहीं का। कुछ लगा हुआ है पेছনে কিছু লেগে আছে? ना ना। ए देखो ना, सादा सादा कलर है, नीचे पैंट है, पैंट है, पैंट है। एक गांड पे रैप्टा मारा ना, सड़क पे हफ्ता फिरेगा। थोड़ा झाड़ देना उसको। व्हाइट कलर का कुछ है क्या? व्हाइट कलर का थोड़ा थोड़ा झाड़ देना। गजब आदमी है यार। अंकल मेरे पैंट पे कुछ लगा हुआ है, थोड़ा थोड़ा साफ कर दीजिए ना। आपको कुछ खाना हो गया था, ठीक है? कुछ मार मार कीजिए, ठीक है? आइए देखते हैं बैठचंद मजा आएगा। ये कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। हाँ तो थोड़ा झाड़ दीजिए ना। थोड़ा कल मतलब बहुत गड़बड़ हो रहा है, कल थोड़ा कुछ खाना खा लेते थे, ठीक है? इतना मादक चोद लड़का पैदा करी हूँ मैं कि क्या बताऊँ। तो बोल सकता हूँ। A few moments later. তুমি এখানে বসলে পাত ভাল লাগে লোকে মুখে ঘুরাতে। পেটের ব্যথা। বেহুদা নাকি তুমি? রাতে একটু এগুলো কি লোকের সামনে ইয়ে হয়? এগুলো যেখানে এগুলো আটকানো জিনিস করে, এগুলো বলুন না, এগুলো আটকানো জিনিস নয়, সবাই এগুলো করে। এগুলো কি আটকানো জিনিস আপনারা বলুন? बड़ा हरामी हो बेटा। मैं इधर पे नया आया हूँ तो मुझे पाद आया है, तो मैं आपको साथ पाल सकता हूँ? नहीं नहीं पाल सकता हूँ। मेरा पाद का टेस्ट कैसा है? अच्छा टेस्ट है। हाँ? अच्छा टेस्ट है। बहुत अच्छा है ना? जाइए जाइए। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। मैं बाहर से आया हूँ, हाँ ठीक है। ठीक है? मैं बाहर से आया तो बताइए ना, देखिए तो आपका क्या होता है, बताइए। आपके सामने क्या पाद सकता हूँ? आपके सामने मैं पाद सकता हूँ? पाद सकता हाँ। আমি কি আপনার সামনে, আমি কি তোমার সামনে পাদ দিতে পারি? ना। हाँ हाँ, पादी पादी। ये क्या होता है? बहुत पाद आया है। अच्छा समझता है। मुझे ना बहुत पाद आया है। मैं हमारा मुंह में पड़ेगा। हमारा मुंह में पड़ेगा। मैं बाहर से आ रहा हूँ। अरे भाई बात के ना मुखा पात जाएंगे, पात आए मारो पाड़ी जब नहीं दिशा में बैठ के चल जाओ। ওই যে ভিডিও চলছে দেখো। बैठ के चल जाओ नहीं हम बोल रहा। ওই যে ভিডিও চলছে, ভিডিও बैठ के चल रहे। ওই যে ভিডিও। হ্যাঁ দেখো ভিডিও করছি গো। আমাকে দেখি না, আমাকে চোর সকাছে। ভিডিও কাকা। अरे बहुत तो हम समझ गया। सुनो। इसका बाप नहीं है, कभी दिन गलत नहीं करेगा। इतना मार मार में सुनिए। उधर देखिए वीडियो चल रहा है, देखिए आप देखिए वीडियो चल रहा है, आप देखिए। इतना मार मारूंगा ना, थैली का टीपा से पानी पिला पिला के मारूंगा। थैली का टीपा से पानी पिला पिला के मारूंगा।
ऐसे सोच लो, तू रिएक्शन ले, इसके अंदर जा, तो जा। टेक्निक है, रिएक्शन ले। तीनों को उड़ा दिया है।